तो गाइस ये रिव्यू का और हमारे यहाँ का मौसम हो रहा है ऐसा एकदम अब आपको पता नहीं कैमरे में कैसे दिख रहा होगा, लेकिन हमें तो एकदम रेड रेड सा दिख रहा है। थोड़ा चला भी गया, थोड़ा चला भी गया। पीछे इस तरफ बिल्कुल नहीं हो रहा, इस तरफ नॉर्मल है। और ये रियाश भी पूरा रेड है गाइस, पूरा एकदम। आपको पता नहीं दिख रहा होगा नहीं।